चाहती हूँ मैं खुद को विदा करना, उस राख की तरह जिसे बटोरती हूँ बार बार अपनी चिता से। बहा देना चाहती हूँ वे तमाम फूल यादों के जो चुने हैं मैंने अंतिम क्रिया के बाद। कोई नहीं जानता इन सूखी लकड़ियों से आने वाली चटकने की आवाज मेरी नसों में बार बार भरती रहती है चिंगारियां। किसी आग में जिंदा जलना उतना खौफनाक नहीं होता जितना खुद को बार बार मुर्दा बनाकर जलाते रहना। कोशिशें करती हूँ लख लख बार आंखों से दरिया उतारने की, सदियों से भगीरथ बन, मगर जानते हो हर बार वहां उग आता है एक नया रेगिस्तान। सुनो ना थोड़ा सा गीलापन दोगे उधार। ओ चंद्रमा, बड़े हठी हो तुम, पर कबीर याद है ना तुम्हें? प्रेम और अभिमान एक ही घर में नहीं रह सकते, ऐसा ही तो कहा था उन्होंने। तुम तो युगों से साक्षी हो हर शब्द के, हर ध्वनि के, राग रागनियों के, हर उन धागों के जो दरख्त के चारों ओर लपेटे गए थे इसलिए कि तुम्हारी रोशनी में ये रातों को भी जगमगाएंगे। तुम साक्षी और दिवाले में होने वाली हर उस एक प्रार्थना के जो किसी प्रेयसी ने की थी कभी अपनी प्रियतम के लिए। जब पूरा जग रात के सन्नाटे में निस्तब्धता की आगोश में रहता था और वो चातक की तरह उसकी प्रतीक्षा करती रहती थी। तुमने ही तो बताया था एक दिन, इश्क का रंग उजला होता है, अपनी चाहतों का रंग जैसे चाहो भर दो। अब जब मैंने अपनी कूची उठाई तुम बादलों की ओट में चले गए कि उन रंगों का अस्तित्व मिट जाए और उजले इश्क पर तुम्हारे हट की कालीमा छा जाए और बंजर हो जाए उसके रंगों का गीलापन। सुनो चंद्रमा, मेरा इश्क कबीर की लाली है, मुझे तुम्हारे हट में वही लाली नजर आती है और मैं भी लाल हो जाती हूँ। मुझे और किसी रंग की जरूरत ही नहीं है अब। तुम अपने अभिमान के साथ रहो, मैं अपनी आराधना में मग्न हूँ।